सो आज हम आए हैं गाइस कानपुर के बोट। बोट क्लब आए हैं। मैंने टिकट ले लिया है। 80 रुपये पर पर्सन पड़ा है। अगर बच्चे आ रहे हैं आपके तो बच्चों का 4 साल से नीचे के बच्चों का टिकट नहीं लगेगा, लेकिन ऊपर वालों का सबका लगेगा। देखता हूँ, मैं दिखाता हूँ। बहुत ही शानदार है। हालांकि आज गर्मी हो रही है थोड़ी बहुत, लेकिन कोई नहीं यार, घूमने पे सब चलता है यार। ये मैंने टिकट ले लिया है बोट क्लब का। देख पूरा जंगल इलाके में बना हुआ है, ऐसा लगता है जंगल माटी के लोग। ये देख सकते हो, बहुत अंदर तक जाके फिर आएगा तो काफ़ी प्यारा व्यू है। और एक चीज़ और यहाँ पे ना, अगर आप ना रात शाम तक वो रुकते हैं तो यहाँ पे आरती होती है, गंगा आरती, क्योंकि गंगा के पास ही है, बगल में गंगा बैराज है। सो वहाँ का व्यू बहुत प्यारा है। तो चल रहे हैं, देखते हैं कैसा जाएगा। मैं पहले भी आया था, लेकिन जब पहले आया था तो मैंने आपको लंबा चलना पड़ता है, मतलब ज़्यादा लंबा भी नहीं, थोड़ा लंबा चलना पड़ेगा, ऐसा रोड जाएगा। लेकिन जब अंदर जाने के बाद आपको बहुत प्यारा व्यू, मतलब अच्छा लगेगा आपको, इतना है, ठीक है ना। सो गाइस, हम लोग पहुंच गए हैं। अब एंट्री हमारी हो गई। मैं टिकट जो था वो वहाँ पे बाहर किसी ने ले लिया। अब अंदर से थोड़ा आपको व्यू दिखाएंगे। बहुत प्यारे, पता है, बहुत प्यारे प्यारे हट्स हैं यहाँ पे। देखिएगा। ये हट, आप देखो हट कितनी प्यारी बन रही है गाइस। ये अंदर का दिखाता हूँ। ये देखो, ये बताएं, बहुत प्यारा। बताएं वहाँ पे गाइस पैराशूट का भी हो रहा है, पैराग्लाइडिंग जो होती है बस बोट से बंधी हुई। ये बनाना बोट है, ये रखी हुई है, एंड स्पीड बोट एंड बम्पर बोट, सब अलग अलग तरीके की बोट हैं यहाँ पे। अगर किसी को भी आना, बहुत प्यारा प्लेस। ये सबसे अच्छा है। मैंने सिनेमैटिक शूट लिया था, ये बहुत प्यारा मुझे भी लगा। आप भी देखिए। जिसे हम लोग सेल्फी पॉइंट भी बोला जाता है इसका। अगर आप बोटिंग नहीं कर रहे हैं ना तो 50 रुपये पर पर्सन का चार्ज है। तो देख सकते हो आप, ये बड़ी बोट क्रूज, वही गंगा जी बह रही है अपना। ये वाला जो फ्लोर है वो फ्लोटिंग फ्लोर है, मतलब ऐसा हिल रहा है हम लोग जब खड़े हैं तो देख सकते हो। व्यू बहुत अच्छा है, पीछे पूरा वो है। और ये बोट है बड़ी, यही है पैराशूट वाली। इसको आप पैराशूट पे बांध देंगे और ऊपर पैराशूट उड़ेगा, तो आप कर सकते हैं करना चाहें तो। बाकी बहुत मज़ेदार है। ये देखो, ये फ्लोटिंग फ्लोर है, फ्लोट कर रहा है अपना। बहुत व्यू प्यारा है। और भैया गंगा बैराज जाएं और वहाँ की मैगी और लिट्टी चोखा ना खाया जाए, भाई क्या ही मज़ा आएगा। हमने खाया मैगी और चाय, लिट्टी चोखा, इतना मस्त था ना भाई, दिल खुश हो गया यार। क्या शानदार बनाया था। और मैगी तो यार वहाँ की है ही फेमस।